112 एंड वो फॉरेनर्स ना ये है लाचेन में। तो आज हमने कोशिश किया था जो सुबह से जितना भी टूटा हुआ रास्ता था वो एसडीएम साहब, एसडीपीओ साहब और वहाँ का एसएसओ फिर डीसी खुद वहाँ पर बैठा है चुमथंग में ग्रेव के साथ मिल करके लाचुंग से चुमथंग तक का रास्ता तो क्लियर कर लिया था, लेकिन चुमथंग से इधर जो सपोर्ट तक का रास्ता है वो क्लियर करते हुए आया तो वहाँ पर एक चट्टान गिरा था, उस चट्टान को हटाने की कोशिश कर रहा था लेकिन उससे रोड का फॉर्मेशन उस चट्टान ने तोड़ दिया है। तो आज इस वजह से टूरिस्ट को हम लोग इवैक्यूएट नहीं कर सके। तो लगता हमें आशा है कि कल ये ठीक होगा तो फिर हम उसको इवैक्यूएट करेंगे। वहाँ से आकर के आज सुबह तक ये जो अभी हम खड़े हैं ये प्रीतंग है, यहाँ का भी जो पुल का जो फाउंडेशन पूरा बह गए थे, तो अभी हम भी यहाँ पर सुबह से आकर बैठा, पुलिस भी बैठा है और ग्रेव का जितना भी अफसर था सब आए थे, तो उन्होंने मिल करके ये जो अभी थोड़ा रिपेयर कर दिया है। तो यहाँ से गाड़ी, छोटा गाड़ी अभी क्लियरेंस तो नहीं दिया है, लेकिन लगता है हम लोग यहाँ से भेज सकते हैं। वो कल फिर एक बार इंस्पेक्शन करके देखेंगे। तो कल शाम तक अगर वो रास्ता ठीक रहा, फिर बारिश अगर कम हुआ, रास्ता नहीं टूटा, तो कल तक हम टूरिस्ट जो लाचुंग में फंसा है वो टूरिस्ट को निकाल लेंगे। लाचुंग का अभी चांसेस नहीं है क्योंकि वहाँ पर चारों तरफ से रास्ता टूटा हुआ है, क्योंकि वो ऐसा अभी आप यहाँ से अगर अपना कैमरा उधर पैक करेंगे तो आपको नजर आ जाएगा इस तरह का पानी जो है बीच में थोड़ा सा एक बड़ी जैसा दिखा था, लेकिन उसको निकालने की कोशिश किया तो कोई वहाँ तक जा नहीं सके, तो बोट भी नहीं जा सकता ऐसा करंट में, तो वो निकाल नहीं सके। अब तो वो पूरा पानी के अंदर चला गया है।